अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। आज हम जा रहे थे माही स्टेशन। पहुंच के हमने टिकट निकाल लिया। हम स्टेशन पे खड़े होकर ट्रेन का इंतजार करने लगे। फाइनली गाइस ट्रेन आ गई। फिर हम पहुंच गए माही। पहुंच के अंदर गए, दरगाह के अंदर दुआ हुआ मांगे। फिर हम फाइनली स्टेशन से निकल चुके थे। फिर रवाना हो गए माजी अली के लिए। कुछ टाइम सफर करने के बाद हम माजी अली फाइनली गाइस पहुंच गए। यहाँ पे तो पानी बहुत दूर था। हमने तो सोच के आया था कि हम नहाएंगे। अली में आके आपने कव्वाली नहीं सुना तो क्या एंजॉय। फिर फाइनली गाइस हम घर के लिए रवाना हो गए। खुदा हाफिज। अभी फॉलो भी कर लो यार अपने भाई को।